नमस्कार दोस्तों, योग मंत्रा पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज एक ऐसे प्राणायाम की बात करने जा रहे हैं जो कि आपकी नींद ना आने की समस्या को दूर करेगा। यदि आप नींद में खर्राटे लेते हैं तो उस समस्या को भी दूर करेगा, क्योंकि जिन लोगों को नींद अच्छी से नहीं आती है उन लोगों का पाचन भी कमजोर हो जाता है, खाना अच्छे से नहीं पचता है और बहुत सारी शरीर में बीमारियां हो जाती हैं, स्ट्रेस रहने लगता है, तनाव रहने लगता है, मानसिक उलझने हो जाती हैं। तो ये नींद यानी कि गहरी नींद आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये प्राणायाम एक करेंगे यदि आप, तो आपको इस समस्या से भी छुटकारा मिल जाएगा। स्ट्रेस, डिप्रेशन और एंग्जाइटी से भी आपको छुटकारा मिल जाएगा और ये आपका पाचन भी बेहतर बनेगा। ये हमारे मेटाबॉलिज्म को भी स्ट्रांग बनाएगा और जो बीपी की समस्या जिन लोगों को रहती है उसको भी कंट्रोल में रखेगा। एक चेहरे पे एक ऐसा नूर आएगा इस प्राणायाम को लगातार करते हैं यदि आप, कि आपका चेहरा चमकदार बन जाएगा। तो इस प्राणायाम के बहुत सारे फायदे हैं। तो देर न करते हुए हम जानते हैं कि वो कौन सा प्राणायाम है जिसे कि करके हम इतने सारे फायदे उठा सकते हैं। तो ये है उज्जयी प्राणायाम। तो उज्जयी प्राणायाम को हम कैसे करते हैं और उसका करने का सही तरीका क्या है। आप देखिए, प्राणायाम या एक्सरसाइज, आसन जो भी है सभी लोग करते रहते हैं, लेकिन उसको सही ढंग से यदि किया जाए तो उसका फायदा ज्यादा मिलता है। और इसको हम एक ऐसी मुद्रा के साथ करेंगे कि इसका लाभ जो है आपको दुगना हो जाएगा। तो लास्ट तक वीडियो पे जरूर बने। पहले हम देखते हैं कि प्राणायाम, ये उज्जयी प्राणायाम कैसे करते हैं। इसके बाद में इस मुद्रा के साथ इस प्राणायाम को करेंगे तो और भी ज्यादा आपको लाभ मिलेगा। तो सबसे पहले करते हैं उज्जयी प्राणायाम। इसके पहले यदि आप चैनल पे हमारे आज ही आए हैं, आपने आज ही ज्वाइन किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। नेक्स्ट वीडियो जिसमें आप तक पहुंच सके इसलिए बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें और वीडियो को लाइक एंड शेयर भी करें और करके बताएं कि आपको हमारा वीडियो कैसा लगा, आपके लिए कितना ज्यादा फायदेमंद रहा। तो आइए अब हम करते हैं उज्जयी प्राणायाम। उज्जयी प्राणायाम के लिए हमें सीधे ऐसे क्रॉस लेग या सुखासन, पद्मासन, आप जैसे भी बैठ सकते हैं बैठ जाएं। अगर आप जमीन पर नहीं बैठ सकते हैं तो आप चेयर पे बैठ के भी इस प्राणायाम को कर सकते हैं। तो इसमें हमें श्वास को देखिए, पहले सबसे पहले हाथों में चिन्ह मुद्रा बना लेंगे और अपने हाथों को घुटने के ऊपर रख लेंगे। जो हमारी हथेली है ये ऊपर की ओर रहेगी और इस तरह से हम बैठ जाएंगे। अपने गर्दन और स्पाइन को सीधा रखना है और इसके बाद हमें श्वास को अंदर भरना है। नाक से हमें श्वास को अंदर भरना है और गले से हमें सांस को बाहर छोड़ना है। सांस वो गले से टच करते हुए आनी है। तो देखिए, एक बार जैसे कि हम जो लोग बिगनर्स हैं, जिन लोगों ने अभी इसका अभ्यास नहीं किया है, उन लोगों के लिए सबसे पहले बताते हैं कि उनको किस तरह से करना है। जैसे हमने श्वास को ऐसे भरा और फिर हमें श्वास को गले से ऐसे निकालना है। हाथ को अपने सामने रख लें, हथेली को, और मुंह से सांस को बाहर निकालें। यानी कि गले से हमें सांस को बाहर निकालना है, नाक से नहीं निकालना है, गले से। तो अभी हम ये मुंह खोल के बता रहे हैं, इसके बाद में आपको मुंह बंद करके ही करना होगा ये प्राणायाम। तो देखिए, सांस को अंदर हो रहा, लंबा बाहर छोड़ा और इस तरह से आवाज आ रही है श्वास को छोड़ने में जैसे कि दूर कहीं समुंदर से लहरों की आवाज आ रही हो। इस तरह से देखिए, एक बार फिर देखते हैं। श्वास को गहरा अंदर भरें, आप इस तरह से यदि इसको करेंगे अभ्यास, तो आपको इसकी करने की आदत पड़ जाएगी। आपको ये एहसास होने लगेगा कि हमें श्वास कहाँ से और कैसे बाहर निकालनी है। फिर से एक बार देखते हैं। ये हथेली सामने इसलिए की है कि जो हम श्वास बाहर निकाल रहे हैं वो हमारे पाम पे जो है, मतलब महसूस हो रही है कि हमने मुंह से हवा को बाहर निकाला। आप ऐसे भी कर सकते हैं। अब ये तो हो गया बिगिनर्स के लिए।
लेकिन जब आप इस तरह से करने लगेंगे इसके अभ्यास, तब आपको मुंह बंद करके करना है। लेकिन ये सांस को हमें नाक से बाहर नहीं निकालनी, मतलब मुंह बंद ही रखना है, लेकिन सांस नाक से भरनी है। तो जब हम श्वास को अंदर भरेंगे तो शाह की जैसी आवाज आएगी, और जब हम श्वास को छोड़ेंगे गले से टच करती हुई सांस बाहर आएगी तो वो हा की जैसी आवाज आएगी। चलिए हम देखते हैं। इस तरह से आप उज्जयी प्राणायाम का अभ्यास करें, और जब ये आप अभ्यास करने लगेंगे तो इसको हमें खेचरी मुद्रा के साथ इसका अभ्यास करना है। खेचरी मुद्रा के साथ जब हम इसका अभ्यास करेंगे तो ये हमें और भी ज़्यादा फायदा करेगा, हमारे डाइजेशन को इम्प्रूव करेगा, हमारा पाचन तंत्र मजबूत होगा। और जो ये मुद्रा करने से हमारे मुंह में जो लार बनेगी, वो लार जो है हमारे पाचन तंत्र को और भी ज़्यादा मजबूत बनाएगी, और खाना पचने में ये लार बहुत ज़्यादा सहायक होती है। तो खेचरी मुद्रा करने से हमारी जीभ की एक्सरसाइज होती है, और जीभ का जो स्वाद है वो भी बढ़ता है, और साथ साथ में जो उसमें लार बनती है, जब हमें ये मुद्रा करते हैं तो लार ज़्यादा बनती है। जितनी ज़्यादा लार हमारे मुंह में बनेगी वो हमारे डाइजेशन को जो है मजबूत बनाएगी। तो चलिए आइए हम खेचरी मुद्रा के साथ, खेचरी मुद्रा कैसे करते हैं पहले तो ये देखते हैं। देखिए, खेचरी मुद्रा के लिए हमें जीभ को मोड़ लेना है, और मोड़ के हमें ऊपर वाले तालू में टच करना है। इस तरह से हमने ये खेचरी मुद्रा बना ली। अब इस मुद्रा के साथ हमें प्राणायाम करना है, उज्जयी प्राणायाम। यानी कि पहले देखिए हमने ऐसे इस तरह खेचरी मुद्रा के साथ इसका अभ्यास करते हैं तो इसके फायदे डबल हो जाएंगे। यानी कि ये हमारे पाचन को स्ट्रांग बनाएगा, हमारे डिप्रेशन को भी दूर करेगा। और ये श्वास जो हम अंदर लेते हैं उससे हमें कहाँ भरनी है। बहुत से लोग ये पूछेंगे कि श्वास को हमें चेस्ट में भरनी है कि पेट में भरनी है। तो ये श्वास को हमें पूरे एब्डोमेन में, यानी कि पूरे जितने भी इंटरनल अंग हैं सब में, चेस्ट और पेट यानी कि पूरे इंटरनल में हमें भरनी है ये सांस को। और ये हमें अभ्यास कब करना है, ये सबसे पहले आप आसन करेंगे। आसन के बाद आप प्राणायाम में कपालभाति भस्त्रिका करेंगे। भस्त्रिका के बाद आप इस प्राणायाम को, यानी कि उज्जयी प्राणायाम को कर सकते हैं। क्योंकि जब हम कपालभाति भस्त्रिका करते हैं तो हमारे शरीर में जो गर्मी हो जाती है उसको ये उज्जयी प्राणायाम ठंडी करता है, यानी कि शांत करता है, हमारे दिमाग को शांत करता है, हमारे शरीर को ठंडा करता है, कि हमें गहरी नींद आएगी और जो है खर्राटे भी नहीं आएंगे। तो ये सारे प्राणायाम आप यदि करते हैं तो देखेंगे कि आपको कितने ज़्यादा फायदे मिलते हैं। तो आप ये प्राणायाम करें, स्वस्थ रहें, निरोग रहें। धन्यवाद।